हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल प्राइमरी ट्रीटमेंट पर। आज हम आपको कफ का ट्रीटमेंट बताएंगे। दोस्तों, ये बुक है डॉक्टर घनश्याम वैद्य की। इसमें बताया गया है आपको स्टीम लेनी है 2 से 3 बार दिन में, विक्स डालकर या अमृतांजन। गर्म पानी के गरारे करने हैं नमक डाल के उसमें। और आपको टैबलेट ओडोक्सिल 500 mg बीडी सुबह शाम एंटीबायोटिक लेनी है 5 दिन, या बेसिक्लोक्स। इन दोनों में से कोई से भी एक एंटीबायोटिक ले सकते हैं। उसके बाद ग्राइलिंटा सिरप लेना है 1 चम्मच दिन में 3 बार। डेक्स्ट्रोमेथार्फन की टैबलेट सुबह दोपहर शाम खाएंगे। रेसवास कफ सिरप 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम। तो दोस्तों, किसी भी मेडिसिन के बारे में, किसी भी बीमारी के ट्रीटमेंट के बारे में जानने के लिए कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।